નમસ્કાર વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો સ્વાગત છે તમારું આજે વાત કરીશું ધોરણ છ માં મિત્રો હિન્દી વિષયની કવિતા નંબર એક છે ઇતની શક્તિ હમે દેના દાતા જેના સ્વાયદાનું આપણે આ વિડીયોમાં સચુટ સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કરીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો વિડીયોની શરૂઆત કરીએ તેના પહેલાં ખાસ ચેનલમાં નવા હોય તો મિત્રો ચેનલને અવશ્ય સબસ્ક્રાઇબ કરી વિડીયોને લાઇક અને શેર કરવાનું ન ભૂલતા धोरण छः हिंदी विषय कविता नंबर एक इतनी शक्ति हमें देना दाता स्वाध्याय अंदर प्रश्न एक निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए जिसमें पहला प्रश्न है मन का विश्वास कमजोर होना ऐसा कवि क्यों कहता है मित्रों उसका जवाब है लोग भगवान की शक्ति पर विश्वास करते हैं वे मानते हैं कि भगवान दयालु है सबका रक्षक है भगवान के लिए कुछ भी असंभव नहीं है आज दुनिया में अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं साधारण आदमी उन्हें रोकने में असमर्थ है इन अत्याचारों का अंत होता दिखाई नहीं देता और वे भगवान से प्रार्थना करता है कि ऐसे समय में वे अपनी शक्ति का परिचय दे ताकि उनके प्रति लोगों का विश्वास कम न हो दूसरा प्रश्न है धरती पर हर तरफ क्या है और क्यों है जवाब धरती पर हर तरफ जुल्म और बेबसी है हर आदमी डरा डरा सा है कोई ऐसी शक्ति दिखाई नहीं देती जो अत्याचारी का सामना कर करे और उन्हें लोगों को सा, आ, सांत्वना से रोके आ, सताने से रोके सॉरी और तीसरा प्रश्न है हम जगत में क्या अर्पण करना चाहते और क्यों मित्रों हम जगत में सुख शांति और मैत्री भाव अर्पण करना चाहते आज जगत में बुराइयों बढ़ रही है जीवन में सुख शांति का अभाव है लोग एक दूसरे के शत्रु बन रहे हैं वे एक दूसरे से बदला लेने के लिए तत्पर है इसलिए इस अशांत और दुखी जगत को हम सुख शांति प्रेम और मैत्री अर्पण करना चाहते हैं चौथा प्रश्न है हम सभी को क्या बांटना चाहते और क्यों मित्रों हम सभी को खुशियाँ को खुशियाँ के फूल बांटना चाहते हैं अपने आसपास के लोगों को सुखी बनाना हमारा कर्तव्य है उनको आनंदित देखकर हमें भी आनंद होगा उनके जीवन में कटे होंगे तो उन कंटके होंगे तो उन कांटों की जुबन हम भी महसूस करेंगे इस दर्द से बचने के लिए हम उन सबको खुशियों के फूल बांटेंगे पांचवा प्रश्न सबका जीवन ही बन जाए मधुबन मधुबन का भावार्थ क्या है मित्रों मधुबन का अर्थ है वह बगीचा जिसमें सुंदर और खूबसूरत फूल फूल खिले हो हमें सबको खुशियाँ के फूल बांटने चाहिए ये फूल पाकर लोगों के चेहरों पर उदासी नहीं रहेगी उनका मन प्रसन्नता से भर जाएगा वे आनंद और उल्लास का अनुभव करेंगे इस प्रकार उनका जीवन सुखी बन जाएगा प्रश्न मित्रों दो है नीचे दिए गए खाली स्थानों में उचित शब्द भरते हुए वाक्यों का पूरा कीजिए मित्रों जिसमें पहला वाक्य है राधा पढ़ने में तेज है हल्किया खेल में नहीं लेकिन लेकिन उसे दूसरा रोहित बहुत तेज भागा क्योंकि वह गाड़ी पकड़ना चाहता था तीसरा सुरेश को बुखार था फिर भी वह स्कूल गया चौथा मैं समझता हूँ कि वह क्या कहना चाहता है पांचवा आप चाय पसंद करोगे या कॉफ़ी छठा मैंने सुबह ही पढ़ाई कर ली ताकि शाम को खेल सकूं और सातवां अध्यापक रुक गए और लग... लड़के के बोलने की प्रतीक्षा प्रतीक्षा करने लगे प्रश्न मित्रों तीन उदाहरण के अनुसार विशेषणों का उपयोग करके वाक्य बनाइए जिसमें है उदाहरण कुछ कुछ कपड़े गंदे हैं तो सुंदर तो सुंदर चित्र सबको अच्छा लगता है चार गाय के चार फेर होते हैं उसका उसका भाई विदेश गया थोड़ा मुझे थोड़ा पानी चाहिए लाल दीदी को लाल गुलाब पसंद है तीसरा तीसरा कमरा खाली था पंद्रह एक पक्ष में पंद्रह दिन होते हैं प्रश्न चार संयुक्त अक्षर से शब्द बनाकर वाक्य में प्रयोग कीजिए अः जिस तरह कु, वता कु तो क धक्का उसने मुझे धक्का मारा चू चुता च तो कच्चा तो यह आम कच्चा है त तो वता तुत्ता तो, तो, कुत्ता वफादार जानवर है न वता न तो न अन्न अन्य खेत में पैदा होता है और बाद में धवता ध्व बुद्ध यह भगवान बुद्ध की मूर्ति है द वता वह विद्वान पुरुष है सुवता विश्व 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 में शांति होनी चाहिए ह हो वता हो अश्या। आज असह्य गर्मी है द वता म द पदा उसके चरण में पद्म पदाम पद्म जैसे है प्रश्न पाँच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए हमें किसे रास्ते पर चलना चाहिए और क्यों मित्रों हमें नेकी अच्छाई के रास्ते पर चलना चाहिए क्योंकि इससे जीवन में सुख और शांति मिल सकती है दूसरा आने वाला कल कैसा होगा तो आने वाला कल बीते हुए कल से अच्छा होगा तीसरा हम ईश्वर से कोई कैसी जिंदगी की कामना करते हैं तो हम ईश्वर से कामना करते हैं वह हमें जित जितनी भी जिंदगी दे वह भली हो चौथा हमारे मन में कैसी भावना नहीं होनी चाहिए तो हमारे मन में किसी से बदला लेने की भावना नहीं होनी चाहिए पांचवा हमें किसके बारे में सोचना चाहिए तो हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि हमें दूसरों से क्या मिला है बल्कि यह सोचना चाहिए कि हमने दूसरों के लिए क्या किया है छठा हमारा मन पावन कैसे बनेगा तो हमारा मन करुणा के झल से पावन बनेगा सातवां कविता में कैसा जल बहाने की प्रार्थना की गई है और क्यों तो कविता में करुणा का जल बहाने की प्रार्थना की गई है क्योंकि उससे हम सबका मन पवित्र बनेगा आठवां किसकी रचना का अंत नहीं होना चाहिए तो ईश्वर की बनाई हुई रचना का अंत नहीं होना चाहिए प्रश्न छ उदाहरण के अनुसार समान वाले लेकिन कि तुकान शब्द लिखी है जिस तरह लड़ाई तो उतराई कमाई बुनाई धुलाई पटाई सिलाई तो कथाए, प्रथाए और व्यथाए, सुंदरता मानवता सफलता श्रेष्ठता ग्वालिन मालिन तेलिन दर्जिन लिखावट बनावट सजावट टुकावट सुनकर लिखकर पढ़कर कहकर चिड़िया गुड़िया बुढ़िया चुड़िया प्रश्न साथ नीचे दिए गए चित्र के देखकर चित्र का वर्णन अपने शब्दों में लिखिए कीजिए मित्रों यहाँ एक चित्र आपेल है सरस मजा है तब जको समुद्र किनारा चित्र है बराबर तो य चित्र नु आप वर्णन करिए तो इस चित्र में समुद्र के तट का दृश्य दिखाया गया है समुद्र में एक नाव है जिसके पाल पर ध्वजा फहर रही है दो व्यक्ति नौका विहार कर रहे हैं एक लड़का तैर रहा है लड़ एक लड़का गेंद से खेल रहा है उसके पास एक महिला खड़ी है तट पर एक लड़का पतंग उड़ा रहा है एक लड़की हाथ में थैली लिए घूम रही है दो लड़के रेत से घरों दे बना रहे हैं एक गुब्बारे वाला खड़ा है एक लड़की मुंह से फूक कर गुब्बारे में हवा भर रही है आइसक्रीम वाला गाड़ी लेकर खड़ा है एक महिला उससे आइसक्रीम खरीद रही खरीद रही है पास में उसका बच्चा खड़ा है बाई तरफ कोने में छतरी के नीचे मेज कुर्सी लगाए दो व्यक्ति बैठे पास में नारियल के दो वृक्ष दिख रहे हैं प्रश्न निम्नलिखित का में अनुवाद कीजिए मित्रों सरस रहती थी उसका घोसला पेड़ पर था तेनो माड़ो वृक्ष पर तो घोसले में उसके तीन बच्चे थे तो माला में मा तेनाली बच्चा था अः वह अपने बच्चों के साथ रहती थी एक दिन एक शिकारी वहाँ आया તે પોતાના બચ્ચા સાથે જ રહેતી હતી એક દિવસ એક શિકારી ત્યાં આવ્યો વા ચિડિયા કો મારના ચાહતા હતા ચીડિયાને બચ્ચો કો શીર નાચા કર બેઠને કા કહા એટલે કે તે ચકલીને મારી નાખવા ઈચ્છતો હતો ચકલીએ બચ્ચાને માળામાં માળાની અંદર નીચું કરીને બેસવાનું કહ્યું હતું વા ખુદ વહા સે ઉડ ગઈ ઓર પત્તો મેં છીપ કર બેઠ ગઈ તે પોતે પણ ત્યાંથી ઉડી ગઈ અને પાંદડામાં છુપાઈને બેસી ગઈ शिकारी चिड़िया कौन देख कोई न देखकर वहां से चला गया यानी कि शिकारी थे, नो चकली नो थे जतो तो बच्चों ने न જોઈને चिड़िया એટલે કે ચકલીને ન જોઈને ત્યાંથી જતો રહ્યો તો સરસ મજાનું અનુવાદ તમે પણ કરી શકો છો પ્રશ્ન 9 છે મિત્રો કાવ્ય પંક્તિ કા ભાવ લખીયે જિસમે પેલા હે બેર હોના કિસકા કિસિ સે ભાવના મન મે બદલે કી હોના અમે हमसे किसी की किसी से दुश्मनी न हो और अगर तो हमारे मन में उसका बदला लेने की भावना पैदा ना हो दूसरा अपनी करुणा का जल तू बहा के कर दे पावन हर एक मन का कोना हे ईश्वर तू तो अपनी करुणा का जल बहाकर हम सबके मन का हर पन्ना पवित्र कर दे મિત્રો સરસ મજાનું અહીંયા આપણું જે સ્વાધ્યાય છે તેનું આપણે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કર્યું આશા રાખીએ છીએ તમને આપણો આ વિડીયો ખૂબ જ ઉપયોગી નીવડશે અને મિત્રો ખાસ વિડીયો ગમે હોય તો લાઇક કરજો તમારા મિત્રો સુધી વિડીયોને શેર કરવાનું પણ ન ભૂલતા અને મિત્રો ચેનલમાં નવા છો તો ચેનલને અવશ્ય સબ્સ્ક્રાઇબ કરી લેજો ચાલો મિત્રો ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયોમાં અમને રજા આપશું જય હિન્દ જય જય ગરવી ગુજરાત